من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون ہماری یہ فکر مسلسل ہے چاہتے ہیں کہ یہ تسلسل فکر ذہن نشین ہو جائے ان سننے والوں کے جو بڑی صعوبتوں کے باوجود ان تقریروں میں شرکت فرما رہے ہیں اور میں ان زحمتوں سے واقف ہوں اس لیے ان تمام حضرات کا شکر گزار بھی ہوں صرف تمنا یہ ہے کہ بعض اہم مباحث محفوظ ہو جائیں اور ان اہم مباحث کی وجہ سے آپ تعلیم یافتہ طبقے میں اپنے موقف کو واضح کر سکیں کہ ہمارا موقف یہ ہے. اسلامک آئیڈیالوجی پہ گفتگو ہو رہی ہے. آج تک ہم نے اس نام پہ بحث نہیں کی ہے کہ اسلام کے ساتھ کسی آئیڈیالوجی کی اضافت یہ کہاں تک درست ہے, اس پر ابھی ہم نے گفتگو نہیں کی. مگر جب اردو کی ایک اصطلاح موجود ہے اور اسی اصطلاح کے ساتھ یہ سرکاری کتاب شائع ہوئی ہے اسلامی نظریہ حیات, تو ہم اسی کے پیش نظر اس اپنی گفتگو کو آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ بنا رہے ہیں جو کل سے مسلسل ہے. اور کل یہ گفتگو تھی کہ مبادیات کے فوراً بعد توحید پر گفتگو فلسفے کے انداز میں سائنس کے افکار کے ساتھ علماء کے آراء کی بنا پر اور مختلف حکماء کی باتوں کو جمع کر کے زیادہ سود مند طریقہ نہیں ہے. اس لیے
یہ لازم ہے کہ عناوین کا جو سلسلہ ہے اس پر نظر ثانی. گفتگو یہی تھی کہ بنیادی مسائل پر گفتگو کرنے کے بعد آپ توحید پر گفتگو کر رہے ہیں, رسالت پر گفتگو کر رہے ہیں, پھر نماز, روزہ, حج, زکات, دبے لفظوں میں جہاد پر گفتگو ہے, اور اس کے بعد آخر میں اسلام کا سیاسی نظام یعنی خلافت یا امامت, وہ آخر میں, یعنی وہ آخری باب جو اسلامک آئیڈیالوجی میں قیامت کے لیے ہونا چاہیے, اس کو انہوں نے وقف کیا خلافت کے لیے. میرا معاوضہ یہ تھا کہ اس چیپٹر کو, چونکہ حالات زمانے کے بدل رہے ہیں, نبی بظاہر موجود نہیں ہے, اس لیے یہ لازم تھا حضرت ابن حزم رحمت اللہ علیہ کے الفاظ میں, کہ جیسا کہ خود صاحب کتاب نے لکھا ہے کہ ہر مسلمان پر واجب ہے, اور اس میں سنی, شیعہ, خوارج, مرجع, پورا عالم اسلام متفق ہے کہ نصب امام واجب ہے, اور اسی کے نیچے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی کتاب ازالۃ الخفا کا حوالہ بھی ہے کہ شاہ صاحب نے یہ کہا کہ بغیر اس نصب خلافت کے, بغیر کسی خلیفہ کے تعین کے ملت مستحکم نہیں ہو سکتی, واجب کفائی ہے کہیں سے ہو جائے اعلان, واجب کفائی ہے اعلان خلافت کہیں سے ہو جائے. تو چونکہ اب ہم جس دنیا میں ہیں, عملی دنیا ہے, آپ عملی مسائل کو پیش کر رہے ہیں, اس لیے پھر ایک مرتبہ گفتگو یہی ہوتی ہے کہ اس چیپٹر کو تو فوراً بعد آنا چاہیے مبادی حیات کے, یا بنیادی مسائل زندگی کے فوراً بعد اس کو آنا چاہیے, تاکہ یہ دیکھیں کہ یہ کنٹرولنگ پاور ولایت کا, خلافت کا, امامت کا, اولو الامر کا, کس طرح سے ہمارے افکار پہ کنٹرول کرتا ہے, ہم کو توحید کا کیا درس دیتا ہے, ہم کو رسالت کس طرح سے سمجھاتا ہے, ہمارے لیے نماز, روزے اور حج اور زکات کے احکام کو کس طرح سے واضح کرتا جاتا ہے. اگر یہ طاقت بیچ میں نہیں رہتی ہے تو ہم کبھی اس عالم کے در پہ جائیں گے, کبھی اس عالم کے در پہ جائیں گے, کبھی اس فقیہ کے در پہ جائیں گے. اتحاد ملت باقی نہیں رہے گا, ایک کے حرام کو ایک حلال قرار دے گا, ایک کے مستحب کو ایک مکروہ بتلائے گا, تمام فتاوی آپس میں مختلف ہو جائیں گے. اس لیے لازم ہے اسلام میں کہ کوئی کنٹرولنگ پاور ہو جو یہ بتلائے کہ خدا کی تعریف کرو تو اس طرح سے تعریف کرو, رسول کو پہچانو تو اس طرح سے پہچانو, اس لیے کہ خداوند علی اعلی کی تعریف نہ عقل سے کی گئی ہے نہ اس کو عقل سے پہچانا گیا ہے. توحید الہی فقط وحی سے ہے, وحی پر اس کا مدار ہے. صاحب وحی نے کہا ان اتبع الا ما یوحا الی, میں پیروی کر رہا ہوں فقط اس امر کی جو وحی مجھ پر نازل ہوئی ہے, اور بار بار یہی کہا کہ دیکھو مجھ پہ وحی یہ ہے کہ ان الہکم الہ واحد, تمہارا معبود ایک ہے, ایک ہے. فہل انتم مسلمون, کیا تم اسلام لاؤ گے؟ تو جو وحی سے ثابت ہے توحید الہی, اس توحید کو فلسفے کے حوالے کرنا, عقل کے حوالے کرنا, منطق سے اس کو ثابت کرنے کی کوشش کرنا عالم اسلام کی بڑی غلطی ہوگی. اس لیے لازم یہ ہوتا ہے جو صاحب وحی آگے بڑھ کے سمجھائے, یا جو مزاج دان صاحب وحی ہو وہ آگے بڑھ کے بتلائے کہ توحید کے معنی یہ ہیں, رسالت کے معنی یہ ہیں, نماز, روزے, حج, زکات کا مقصد یہ ہے. اس لیے دعائے میں اسلام پر گفتگو کرتے ہوئے محمد ابن یعقوب کلینی نے واضح کر دیا کہ نماز, روزہ, حج, زکات اور ولایت, امام باقر صلوات اللہ وسلامہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں
मानूदिया ले शैन का मानूदिया लिल विलाया, विलायत के लिए इतनी मरतबा कहा गया, इतनी मरतबा तंबीह की गई, इतनी मरतबा हिदायत की गई कि किसी चीज के मुतालिक इतनी तंबीह या इतनी हिदायत नहीं की गई। फकत इसलिए कि विलायत के जरिए से, विलायत के रास्ते से हम तौहीद तक पहुंचते हैं, रिसालत तक पहुंचते हैं, अहकाम इलाही की तामील करते हैं, हम उसके अम्र को पहचानते हैं, उसके नहीं को जानते हैं। अगर दरमियान से विलायत को हटा लिया जाए तो सिवाय इफ्तराक व इख्तलाफ के और कुछ नहीं है। यह गुफ्तगू कल थी और इसीलिए मैंने अर्ज किया कि वो जो इस मंजिल पर फायज हो वो खिज्र राह बनता है, मेरे लिए और आपके लिए नहीं, मुफक्किरीन के लिए। मैंने इकबाल के वो तमाम अशआर पढ़ के सुनाए जहां वो कहते हैं कि मेरी जिंदगी इंतहाई हैरान गुजर रही थी, मैं बगैर खिज्र के जा रहा था कि एक मरतबा इश्क अली ने मेरे दिल पे कब्जा कर लिया और उन्होंने मेरे कारोबार की गिरह को खोल दिया। अब मैं एक सिलसिले फिक्र से आगे बढ़ा हूं। तो वो इकबाल का मुबालगा सही, इकबाल का गुलू सही, इकबाल की नुसैरियत सही, मगर हक ये है और हक यही होना चाहिए कि कोई तो दिलो दिमाग इंसान पर मुहित हो, मुसल्लत हो, किसी मकाम से कोई इंसान पर काबू पाए और मुहित हो जाए कि देखो फिक्र का तरीका ये है, रास्ता ये है, इस तरह से आगे बढ़ना चाहिए। अमली एतबार से मैंने अमीरुल मोमिनीन के उन इरशादात को कल पेश करने की इज्जत हासिल की जो तौहीद के मुतालिक आपके खुतब थे, और इस दावे के साथ पेश किया कि अव्वलीन व आखरीन में अगर किसी ने तौहीद के मुतालिक ये गुफ्तगू की है तो हम उसी को मुवहिद मानेंगे। मगर आज तक किसी ने जुरअत और जसारत नहीं की कि वो ये कहता कि हमारे पास भी ये खुतबे मौजूद है। सिर्फ इतनी जुरअत की जा सकी कि ये कलाम अली का नहीं है, भाई किसी का भी कलाम हो, अगर शिया आलिम का भी कलाम है तो फिर इससे बेहतर कोई तौहीद पर और गुफ्तगू कहीं की गई है तो वो किसी आलिम का कलाम सही पेश कर दिया जाए। मगर ऐसा नहीं हुआ, ऐसा नहीं हुआ। क्यों जरूरी है ज़ाते वाजिब की मारिफत के लिए अफराद की, क्यों जरूरी है ज़ाते वाजिब की मारिफत के लिए अशखास? आपको पूरे कुरान पर नजर डालने की जरूरत है, बार बार कुरान को पढ़ने की जरूरत है, तो पता चलेगा कि बगैर अफराद व अशखास ज़ात वाजिब की मारिफत नामुमकिन है, नामुमकिन है। इसको अक्ल उमूमी पे नहीं छोड़ा जा सकता, इसको अवाम की अक्ल पर इस मसले को नहीं छोड़ा जा सकता जब तक के साहिब वही ना आए, जब तक के कोई वली ये असर ना आए। चंद आयतों की तिलावत की इज्जत हासिल करता हूँ, तर्जमा करता जाता हूँ, मगर कोशिश यही है कि जो कुछ आपकी खिदमत में बयान किया जा रहा है, अगरचे आप उस पर तनकीद कर रहे हो, अगरचे आप कहीं बैठे उस पर तबसरा कर रहे हो, मगर कम अज कम मलहूज रखें इस बात को कि कौन सी आयतें पढ़ी गईं, कौन से हवाले दिए गए, ताकि वसअत फिक्र पैदा हो और तबसरे के मौके पर आपको इस बात का इल्म रहे कि हम किन आयतों के तहत ये तबसरा करेंगे। सूरह ताहा कलाम मजीद का 20वां सूरा है। इरशाद होता है अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु, वहदानियत इलाही का गुफ्तगू है, नहीं है वो, नहीं है वो मगर एक माबूद, नहीं है कोई काबिल परस्तिश मगर एक माबूद, ला इलाहा इल्लाहु लहुल अस्माउल हुस्ना, उसी के लिए है सब नेक नाम। ये कुल गुफ्तगु तौहीद की इतनी सूरह ताहा, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु लहुल अस्माउल हुस्ना। हल अता का हदीस व मूसा, मूसा की बातें भी मालूम है, गुफ्तगु तौहीद की थी तो अपने सिफात पर गुफ्तगु होती, अपने मदाहिर पर गुफ्तगु होती, कायनात के हुदूस को पेश किया जाता और अपने कदम को साबित किया जाता, दुनिया की जवाल पिजीरी पर गुफ्तगु होती और ज़ाते वाजिब के हमेशा बाकी रहने को पेश किया जाता, कुछ नहीं, अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु लहुल अस्माउल हुस्ना। हल अता का हदीस मूसा,
मूसा की बातें मालूम है, यह कैसी तौहीद की गुफ्तगु है कि बे अख्तियार एक शख्स का तारुफ करवाया जा रहा है। मूसा की बातें मालूम है, इज़रा नारन فَقَالَ لِأَهْلِهِمْ كُسُوا إِنِّي آنَسْتُ نَارًا لَعَلِّي آتِيكُمْ بِقَبَسٍ أَوْ أَجِدُ عَلَى النَّارِ هُدًى। मूसा ने एक आग देखी और अपनी बीबी से अपने घर वालों से मूसा ने कहा तुम यहीं बैठी रहो, मैं दूर से आग देख रहा हूं, मुमकिन है कोई कारवां यहां फरोकश हो उससे रास्ते का पता मिले या मैं कुछ हिदायत पाऊं और फिर तुमको आके ले जाऊं। فقال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى। या तो ये आग खुद मैं तुम्हारे पास लाऊंगा या तुम्हारे लिए हिदायत की कोई सूरत निकल आएगी। فلما أتاها जब मूसा नजदीक आए نوديا एक आवाज दी गई فاقلع عليك إنك بالوعد المقدس طوى इन्नी अना रब्बुक मैं तुम्हारा रब हूं, जूते छोड़ दो। ये ताहिर वादी है वो अनख्तारतों का और मैंने तुमको मुंतखब किया है, मैंने तुमको इख्तियार किया है। मूसा को है तूर पर पहुंचे और एक मर्तबा हजरत मूसा हम कलाम हुए और जाते वाजिद ने ये दरियाफ किया कि अच्छा बातों में ये तो बतलाओ वमा दिल का बेयमीन है, तुम्हारे सीधे हाथ में क्या है। ये तौहीद पे गुफ्तगू है, जरा गौर करते जा। वमा दिल का बेयमीन है या मूसा तुम्हारे सीधे हाथ में क्या है। मूसा ने अर्ज किया ही असाया अतवक्कु अलैहा अहुश्शु बिहा अला गनमी वली फीहा मआरिब उखरा, ये मेरा असा है मैं उस पर तकिया करता हूँ, मैं अपने बकरियों के लिए दरख्तों से पत्ते गिराता हूँ और इसमें मेरे बहुत से फायदे हैं। فقال القها يا موسى موسى इसको फेंक दो। فاذا هي حية تسعى موسى ने देखा कि एक अजदहा है जो दौड़ रहा है। आवाज आई خذها ولا تقف سنعيدها سيرتها الاولى, इसको पकड़ लो डरो नहीं हम इसको इसकी सीरत अव्वलिया पर वापस कर देंगे। سنعيدها سيرتها الاولى और फिर उसके बाद इरशाद हुआ वज़मुम यदका इला जनाह तखरुज बैज़ा मिन गैर सूइन आयतन उखरा, और तुम अपना सीधा हाथ अपने बगल तक ले जाओ फिर इसको निकालो तो चमकता हुआ आफ्ताब नजर आएगा, ये दूसरा मौजज़ा है। इज़हब इला फिरौन अन्नहु तगा, तुम ये दो मौजज़ों के साथ फिरौन के पास जाओ वो बागी हो गया है। मूसा ने कहा रब इशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली वज़अल ली वज़ीरन मिन अहली हारून अक़ीतुद बिही अज़री वशरिकहु फी अमरी कई नुसब्बिहका कसीरन व नस्कुरका कसीरा। मूसा को नबुव्वत मिली, दो मौजज़े मिले, हुक्म हुआ कि अब जाओ फिरौन के पास, तो घबरा के कहा परवरदिगार मेरे सीने को खोल दे, मेरे काम को आसान कर, मेरे ज़बान की गिरह को हटा दे, मेरे लिए इस बोझ को कम फरमा और मेरे भाई को जो हारून है मेरा वजीर करार दे ताकि मैं तेरी तस्बीह करूं तेरा जिक्र करूं। आवाज आई कद उतीता सुअलक या मूसा, मूसा तुम्हारी ये काहिश भी पूरी हो गई, तुम्हारे इस सवाल की भी हमने तकमील कर दी। और लकद मनन्ना अलैका मर्रतन उखरा, और हमने एक और मर्तबा भी तुम पर एहसान किया था, हमने एक मर्तबा और तुम पर इम्तिनान किया था। इज़ औहैना इला उम्मिका मा यूहा,
जबकि हमने तुम्हारी मादर गिरामी की तरफ वही की थी जो वही के हम करना चाहते थे, और वो वही ये थी अन अग्ज़फी ही फित ताबूते वग्ज़फी ही फिल यम फयुल्क़िल यम इला साहिले याकुज़हू अदुव्वुन ली व अदुव्वुन लहू। हमने वही ये की इनके मादरे मूसा ये बच्चा पैदा हुआ है, इसको ताबूत में रखो, एक संदूक में रखो, संदूक को दरिया में डाल दो। हमने दरिया की मौजों से कह दिया है कि वो इस संदूक को साहिल तक पहुंचा दे, और इस संदूक को एक वो शख्स जो इसका दुश्मन है और मेरा दुश्मन है वो उसको उठा लेगा। इस संदूक को वो दुश्मन जो उसका है और मेरा है वो उस संदूक को उठा लेगा। याकुज़ अदुव्वुन ली व अदुव्वुन लहू, उसको ले लेगा जो मेरा दुश्मन है उसका दुश्मन है। जरा सी मैंने तकरार किया आपको समझाने के लिए, एक नौजाईदा बच्चा संदूक में डाल दिया गया है, जाते वाजिब की निस्बत को तो देखिए, जो उसका दुश्मन है मेरा दुश्मन है, जो मेरा दुश्मन है उसका दुश्मन है। यहाँ तिफली माने नहीं है, وَلَقَدْ أَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي, और हमने तुझको अपनी मोहब्बत का मरकज बनाया था, अपनी मोहब्बत का मरकज बनाया था। और उसके बाद उस एहसान को भी याद रखो। अच्छा, अब जबकि हमने दुआ को तुम्हारी शरफ कबूलियत बख्श दिया, तुम दोनों मिल के अब फिरौन के पास जाओ। वकुलहू कौलन लय्यनन लअल्लहू यतज़क्करा अव यख्शा, तुम दोनों मिलके उससे नर्म कलामी से काम लो, मुमकिन है कि तज़क्कुर की मंजिल पर आ जाए या डर जाए। दोनों मिलके फिरौन के दरबार में पहुंचे और आवाज दी कि हम रब्बुल आलमीन के रसूल हैं, हम रब्बुल आलमीन के रसूल हैं। फिरौन ने पूछा, फमन रब्बकुम या मूसा, फमन रब्बकुम या मूसा, तुम दोनों का रब कौन है। मूसा ने जवाब दिया, रब्बुनल्लज़ी आता कुल शयिन खल्कहु सुम्मा हदा, हमारा रब वो है जिसने हर एक शय को खिलकत अता की और फिर हर शय की उसने हिदायत कर दी। हमारा रब वो है जिसने हर शय को खल्क किया और हिदायत की। शान रुबूबियत के दो रास्ते, दो मज़ाहिर, एक खिलकत दूसरे हिदायत। दरा हाले के खिलकत और हिदायत दोनों में आप देख रहे हैं कि कायनात में जितनी चीजें खल्क हो रही हैं कोई न कोई वास्ते फैल है। यहाँ तक के मवालिद सलासा के हद आखिर पर जो इंसान खड़ा हुआ है, जमादात और नबातात और हैवानात से बुलंद होकर, उस इंसान की खिलकत भी बज़ाहिर उसके वालिदैन की हद तक है, मगर ज़ाते वाजिब ने उस वास्ते का जिक्र नहीं किया, अपना जिक्र किया कि हम हैं खालिक। बिल्कुल उसी तरह हिदायत के लिए अंबिया आते हैं, औसिया आते हैं, वास्ते का जिक्र नहीं करता, कहते हैं हिदायत करने वाले हम हैं। रब्बुनल्लज़ी आता कुल शयइन खल्क़हु सुम्मा हदा, एक मरतबा फिरौन परेशान हो गया, उसने अपनी काउंसिल को आवाज दी और कहा, बतलाओ तुम्हारी क्या राय है। काउंसिल ने कहा, दो बड़े जादूगर जमा हुए हैं, इनके पास बड़ी बड़ी शहर की चीजें हैं, अच्छा है कि हम भी सारे ममालिक से जादूगर जमा करें और उनसे ये कहें कि वो खुला मुकाबला किसी मैदान में मूसा और हारून से करें। चुनाचे एक दिन तय पाया, जादूगर आए, मूसा से जादूगरों ने इजाजत ली कि अगर आप इजाजत दें तो हम अपने शहर को पेश करें।
मूसा ने इजाजत दी और इन्होंने अपनी रस्सियों को फेंक दिया और उसके बाद इरशाद हुआ फाउहैना इला मूसा अन अल्के असा, हमने भी वही की मूसा की तरफ कि तुम अपने असा को फेंक दो। एक मर्तबा जब वो असा सुबान मुबीन बनकर दौड़ता चला तो आवाज आई फवाका अल हक व बतला मा कानू यामलून, तो हक वाके हो गया और उनका अमल बातिल करार पाया। हक वाके हो गया और उनका अमल बातिल करार पाया। मैंने इतनी तमहीद पेश की इस आयत के लिए फ़ुल्किया सहरा तो साजदीन, जादूगर सजदे में गिर पड़े, जादूगर सजदे में गिर पड़े। वो कालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, और जादूगरों ने कहा हम ईमान लाए आलमीन के रब पर, रब मूसा व हारून, हम आलमीन के रब पे ईमान लाए। कौन है आलमीन का रब? जो मूसा का रब है, जो हारून का रब है। अफराद की जरूरत इसलिए होती है कि सामने कोई रहे कि दुनिया कहे ये उनका रब है। तो मूसा वो हारून का रब रब्बुल आलमीन है। अगर इस्लाम मोहम्मद अली के रब को पहचानने की कोशिश करे, रब्बिल आलमीन, रब मूसा व हारून, क्या जरूरत है इस इजाफत की? हमने आलमीन के रब को तस्लीम कर लिया, हम आलमीन के रब पे ईमान लाए, ये अफराद की निस्बत की जरूरत क्या है? वो जो मूसा व हारून का रब है, यानी ये बतलाना है कि अगरचे फिरौन का भी खालिक है, अगरचे नमरूद का भी खालिक है, अगरचे शद्दाद व हामान का भी खालिक है, मगर हम ईमान लाए मूसा व फिरौन के रब पर। हम ईमान के मौके पर तस्किरा नहीं करते कि हम ईमान ला रहे हैं फिरौन के रब पर, हामान के रब पर, शद्दाद के रब पर। मालूम नहीं किस रुबूबी का इनके दिलो दिमाग में तसव्वुर हो, मालूम नहीं किस उलूहियत का इनके दिलो दिमाग में अकीदा हो। अगर जे सबका पैदा करने वाला वही है, मगर मूसा व हारून के रब पर हम ईमान लाए हैं, तो अब मूसा व हारून जिस तरह से तसव्वुर खुदा को पेश करेंगे वो उम्मत मूसवी के लिए सनद है। इमाम मोहम्मद इब्ने इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब बुखारी शरीफ में बड़ी कुव्वत से फजाइल अली को पेश करते हुए तहरीर फरमाते हैं कि हमने तीन हदीसें फजाइल अली में जमा की। पहली हदीस ये है कि पैगंबर ने फरमाया या अली अंत मिन्नी बेमंजिलत हारून मिन मूसा, तुम्हारी मिसाल मुझसे वो है जो हारून को मूसा दे दी। आमन्ना बिरब्बिल आलमीन, रब मूसा व हारून, मूसा व हारून के रब पर ईमान लाए। तो मैं सिर्फ इतना पूछूं कि अगर कोई शख्स ये कहे कि अफलातून का खुदा ये है, सुकरात का खुदा ये है, अरस्तू का खुदा ये है, अबू अली सीना ने खुदा की ये तारीफ की है, शेख मोहियुद्दीन अरबी ने खुदा की तारीफ की है, तो मिल्लत उसको कबूल कर लेगी। और अगर मैं कहूं अली इब्न अबी तालिब ने खुदा की ये तारीफ की है, तो मिल्लत क्यों हैरान होती है? दरा हाल के जो तारीफ खुदा की अली ने की है, अव्वलीन व आखरीन में किसी की मजाल नहीं कि इस तरह से वो खुदा के तसव्वुर में पेश करे। ये अकीदा नहीं है, ये मुबालगा नहीं है, ये हुदूद को तोड़ना नहीं है। मेरे मौला फरमाते हैं फमन वसफ सुभानहु व तआला फकत सन्नाहु, जिसने अल्लाह की तारीफ करने की भी कोशिश की, गोया उसने तस्निया पैदा कर दिया।
कि एक सिफत है और एक मौसूफ है, एक वस्फ है और एक साहेब वस्फ है। फमन वसफ सुभानहु व तआला फकत सन्नाहु व मन सन्नाहु फकत जज्जाहु, और जिसने तस्निया किया उसने खुदा का तज्जिया कर दिया। व मन जज्जाहु फकत जहलहु, जिसने तज्जिया कर दिया उसने जहालत की, वो ईमान को पेश नहीं किया। व मन जहलहु फकत हद्दहु व मन हद्दहु फकत अद्दहु, और जहालत ही में उसने खुदा के हुदूद कायम कर दिए, खुदा को महदूद कर दिया। कोई है ऐसी तारीफ करने वाला? प्रोफेसर व्हाइट हेड अपने कमाल इल्म के जोर पर आखिरी मरतबा किताब लिखते हैं, एक चैप्टर है मॉडर्न साइंस में गॉड, खुदा, और उसके बाद जब खुदा की तौसीफ करते हुए आगे बढ़ते हैं तो ये चैलेंज है उलमाए जामिया को कि वो प्रोफेसर व्हाइट हेड की किताब को निकाले और नहजुल बलागा के खुतबे को रखे, तो पता चलेगा कि पूरे खुतबे का अंग्रेजी में तर्जमा कर लिया गया। बहरहाल ये गुफ्तगु इसलिए थी कि अफराद के बगैर मसाइल हल नहीं होते, न मारिफत इलाही का मसला हल होता है, न रिसालत पर जानी जाती है। सिर्फ ये देखना है कि आप किस फर्द को पेश कर रहे हैं। जो तौहीद पर चैप्टर लिखा गया है वो मुख्तलिफ उलमा के ख्यालात हैं, मुख्तलिफ उलमा के आरा हैं, और उनका ये आलम है कि अगर आपकी खिदमत में जरा सी वजाहत की जाए तो आप हैरान हो जाएंगे। शेखुल इस्लाम इब्ने तीमिया मिंबर पे बैठे हुए वास कर रहे थे कि किसी ने उनसे पूछा खुदा की तारीफ कीजिए, तो उन्होंने कहा अर्श पर बैठा हुआ है, ज़ईफ है, बूढ़ी शक्ल है, बहुत ज्यादा गोश्त है, और उसके बाद उतरते हुए मिंबर से कहा कि जैसे मैं मिंबर से उतरता हूं इसी तरह से खुदा अर्श से उतरता है। इब्ने तीमिया का खुदा यह है, जिस तरह मैं मिंबर से उतरता हूं इस तरह से खुदा अर्श के जीनों से उतरता है। तो आपने देखा जहां आना और जाना हो, जहां मकान हो तो वहां नकल मकान भी हो, जहां जमान हो तो जमान का गुजरना भी हो, तो जात वाजिब इस तरह से एक शख्सियत बन कर रह जाएगी जो इंसान के तसव्वुर में इंसान ही का एक पैकर होगी। इसीलिए एक बहुत बड़े साइंटिस्ट ने कहा था कि अगर दायरा, जिसको सर्कल कहते हैं, अगर इसको शऊर होता और दायरे से पूछा जाता कि खुदा की तारीफ करो तो दायरा कहता खुदा गोल है। हर शय अपनी जात पर खुदा का कयास करती है। अगर स्क्वायर से पूछा जाए कि खुदा की तारीफ करो तो वो ये कहेगा कि खुदा मुरब्बा है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमने ये देखा, जब इंसान से पूछा गया कि खुदा की तारीफ करो तो उसके लिए आना जाना, चलना फिरना, उतरना अर्श से और फिर खाने काबा की छत पर आ जाना, शबे जुमा को सवारी पर आना, और कमाल रहमत में अपने पांचे को बुलंद करके अपने पाए अक्दस को जहन्नम में डाल देना ताकि वो जहन्नम सर्द हो जाए। ये सारी चीजें खुदा के लिए साबित कर दी गई। क्यों? फकत इसलिए कि कोई राह बताने वाला न था, कोई खिज्र राह न था, कोई वली ये अम्र न था, कोई वली ये अम्र न था। इसलिए पहली जरूरत विलायत की है। आज इस दौर में जो किताब लिखी जाए पहले ये ऐलान किया जाए कि फिक्र आप किससे लेंगे, आप किस रास्ते से चलेंगे। जब खुदा वंदे अली आला के लिए ये सूरत पैदा हो जाए कि हाथ भी हो, पांव भी हो, उसकी आंखें भी हो, उसके कान भी हो, उसका गोश्त तख्त से बाहर निकल पड़ रहा हो और उसके लिए उतरना हो, उसके लिए एक सवारी हो, जब खुदा की ये हालत कर दी हमने तो फिर रसूल की क्या गुफ्तगू की जाए, फिर रसूल के मुताल्लिक क्या कुछ न कहा गया होगा। तो इस एतबार से जब रसूल पर गुफ्तगू की गई तो एक तरफ तो उनके आबाए अव्वलीन को अच्छा नहीं समझा गया, दूसरी तरफ उनके बचपन से नजर, बचपन से अपने आप को बचा लेने की कोशिश की
گئی اور اس کے بعد جب نبوت کا زمانہ آیا تو وہاں سے مباحث کو شروع کیا اور 23 برس کے اندر بحث کو ختم کر کے رسالت کے چیپٹر کو کلوز کر دیا. مگر وہ جس نے خدا کی تعریف کی فمن وصف سبحانہ وتعالی فقد سناہ ومن سناہ فقد جزاہ, جب اس نے رسول کی تعریف کی تو اس نے کہا کہ پہلے رسالت کو سمجھو, تناسقت ہم کرائم الاسلام الہ متحرات الارحام, یہ سلسلہ رسالت وہ ہوتا ہے کہ کریم صلب امانت الہی کو متحر رحموں تک بھیجتے ہیں. تو اس اعتبار سے بلندی فکر کی ضرورت ہے, ہم بلندی فکر چاہتے ہیں. دوسرا چیپٹر رسالت کا باقی رہ جاتا ہے, اس پر گفتگو ہوگی. مگر جیسا کہ میں نے عرض کیا, ہم تو کتاب کے آخری حصے کو پہلے دیکھنا چاہتے ہیں, اس واسطے کہ خلافت کو, امامت کو, ولایت کو وہ اسلام کا سیاسی نظام سمجھتے ہیں. اسلام اور پھر اسلام کا سیاسی نظام, اگر اسلام من حیث الکل کوئی مجموعی شے ہے افکار کی تو پھر اس میں ایسی کہاں سے گنجائش آتی ہے کہ اس سے سیاست کو الگ کر کے پیش کیا جائے کہ یہ اسلام ہے اور یہ اسلام کا سیاسی نظام. اسلام کا سیاسی نظام, اسلام کا اخلاقی نظام, اسلام کا فقہی نظام, اسلام کا توحیدی نظام, اسلام کا رسالتی نظام, یہ آپ تفریق کیسے کر سکتے ہیں؟ اسلام ایک کل ہے, ایک کل ہے, اور اس کل میں یہ تفریق کی اور یہ اختلاف کی گنجائش نہیں. بہرحال آپ کی فکر ہے اسلام کا سیاسی نظام ہے, اور سیاسی نظام میں کیا ہوتا ہے؟ کہا گیا اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اللہ کی اطاعت کرو, رسول کی اطاعت کرو, اور تم میں سے جو حکومت پر آ جائیں اور تم میں سے جو اولو الامر ہو جائیں. اور اس کے بعد صراحت کر دی مگر اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت اور ہے جو واجب ہے, اولو الامر غلطی کر سکتا ہے. اس لیے ارشاد فرمایا رسول نے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, اگر خالق کا گناہ ہوتا ہو تو مخلوق کی اطاعت نہیں کی جائے گی. اس لیے اولو الامر کو نہ مانا جائے گا اگر اولو الامر اللہ کی معصیت پہ جبر کرے. میں اس پورے نظام کے متعلق یہی چاہتا تھا کہ اگر گائیڈنگ فیکٹر اولو الامر ہے, اگر گائیڈنگ فیکٹر خلافت ہے, اگر گائیڈنگ فیکٹر امامت ہے, تو اس کو صفحہ اول پر آنا چاہیے تاکہ معلوم ہو کہ ہم رہبری کہاں سے حاصل کر رہے ہیں, ہم کو کون گائیڈ کر رہا ہے. میں ایک امر کی آج وضاحت کرنا چاہتا ہوں, چاہتا ہوں کہ آپ بھی غور کریں, ایک چھپی ہوئی بات ہے مگر سب کے ذہنوں میں ہے, سب کے ذہنوں میں. اور وہ چھپی ہوئی بات یہ ہے کہ ایک طرف ابن حزم کہتے ہیں کہ امامت کا نظم کرنا واجب ہے, دوسری طرف شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ خلافت بہر صورت اسلام کے لیے ضروری ہے, تیسری طرف ہمارے مفکرین پاکستان کے کہتے ہیں کہ ہر انسان خلیفۃ اللہ فی الارض ہے, اور چوتھی طرف یہ کہا جاتا ہے کہ جو حکومت پر آ جائے وہ اولو الامر ہے. تو یہ سب باتیں صرف کاغذ کی حد تک کیوں ہے, اس کا اپلیکیشن کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ اب میرے ساتھ ساتھ چلیے, کیوں اپلیکیشن نہیں ہو رہا ہے, اس کا اطلاق کیوں نہیں ہے؟ مطلب یہ کہ جب تک کہ شاہی تھی کہ باپ بیٹا پوتا دادا پردادا جو مستبد تھے, جابر تھے, ظالم تھے, فاسق تھے, فاجر تھے, تاریخ موجود ہے, اس وقت تک تو علماء اسلام ان کو خلیفۃ المسلمین امیر المومنین کہہ کے ان کے نام کو خطبے میں لیا کرتے تھے. اور جب اسلام میں جمہوریت آ گئی اور جب اکثریت نے مل کے کسی ایک کو چن لیا تو نہ اب وہ خلیفۃ المسلمین ہے, نہ اب وہ امیر المومنین ہے, نہ اب وہ اولو الامر ہے. کہاں غلطی ہوئی, یا پہلے غلطی کی یا غلطی کا؟ اللہ
अगर मेरी बात को आप समझ सके तो मुझे जाहिर है कि और वजाहत की जरूरत है इस मसले पर, वो ये सारी गुफ्तगू हर किताब में देखी गई कि उलुल अम्र के माना ये है, खलीफा के माना ये है, इमाम के माना ये है। इमाम वो है जो बराबर हर वक्त उसकी जरूरत महसूस की जाती है। गायब क्यों रहे, खलीफा पोशीदा क्यों रहे, उलुल अम्र नजर क्यों नहीं आए? तो चूंकि ये अकीदा हमारा है इसलिए हम इस अकीदे से बहस नहीं करते, हम तो उस फिक्र से बहस कर रहे हैं जहां नक्द वाजिब है, जहां कायम करना वाजिब है, जहां इमाम का वजूद जरूरी है। तो पूछना यह है कि आखिर अब इतलाक की मंजिल पर खलीफतुल मुस्लिमीन कौन है, अमीरुल मोमिनीन कौन है, उलुल अम्र कौन है? वो कौन है कि जो अगर मासियत की दावत दे तो उसकी इताअत न की जाए? वो कौन है? क्या अक्सरियत मिस्र की जमाल अब्दन नासिर को अपना सदर नहीं मानती? और अगर मानती है तो उसके लिए क्यों तय नहीं किया जाता कि आलम इस्लाम उसको खलीफतुल मुस्लिमीन माने, आलम इस्लाम उसको अमीरुल मोमिनीन तस्लीम करे? क्या मुहाफिज काबा को इसका हक नहीं है कि आलम इस्लाम उसको अमीरुल मोमिनीन समझे, जो हिजाज का बादशाह है, जिसकी अक्सरियत उसको अपना मालिक और आका समझ रही है, जो शरीयत का मुहाफिज है, जो काने काबा का निगरान है, जो मदीने का जिम्मेदार है? क्यों आलम इस्लाम उसको अमीरुल मोमिनीन नहीं कहता जबकि नस्ब इमाम इन पर वाजिब है? देखिए इतने आदमी मौजूद हैं, उधर ये हुक्म है कि नस्ब इमाम वाजिब है, उलुल अम्र होना जरूरी है, खलीफतुल मुस्लिमीन का वजूद लाजिम है। मैं पूछ रहा हूं कि जब हिजाज का मुल्क अपनी अक्सरियत के साथ अपने बादशाह को उलुल अम्र कहता है तो पूरा आलम इस्लाम एक मरतबा उसको खलीफतुल मुस्लिमीन क्यों नहीं कहता? बिल्कुल उसी तरह जोर्दान का बादशाह है या ईरान का बादशाह है या अफगानिस्तान का ताजदार है, क्या बात है कि मुसलमान उनको अमीरुल मोमिनीन नहीं कहते? किसी एक को इनमें से ले ले, उसकी ट्रेनिंग करे, तरबियत करे कि वो मासियत का हुक्म न दे। भाई जब नस्ब इमाम वाजिब है तो किसी को तो चुन ले, किसी को। जब आज बड़ी जरूरत है तो अब तो समझने की कोशिश करें लिखने वाले कि चैप्टर्स के बाद चैप्टर इमामत पे लिखे जाते हैं, खिलाफत पे लिखे जाते हैं, मगर सब फिक्र में गायब, जाहिर में वजूद नहीं है। नस्ब इमाम वाजिब है मगर गायब। और नहीं तो किसी को पेश करो, किसी को पेश करो। और अगर वाकई जरूरत है और अगर वाकई आप जानते हैं कि हमारे लिए लाजिम है तो क्या बुराई है पाकिस्तान में किसी एक का ऐलान कर दिया जाए, किसी एक का ऐलान कर दिया जाए। अगर आप ये समझते हैं कि नहीं हम बिसाते हुकूमत में से किसी को नहीं चुनेंगे अमीरुल मोमिनीन के लिए, तो किसी आलिम को ले लीजिए जो फिका से वाकिफ हो, जो तफसीर से वाकिफ हो, जो कुरान से वाकिफ हो, जो सुन्नत से वाकिफ हो, जो किताब को जानता हो, उसी को चुन के कह दीजिए ये खलीफतुल मुस्लिमीन है। मगर खुद आप जानते हैं कि फकत इल्म खिलाफत के लिए काफी नहीं है, उसके लिए जिस्म भी चाहिए। ये कुरान मजीद की आयत है, वो ज़ादहू बस्ततन फिल इल्म वल जिस्म, हमने जिस्मानी ताकत भी दी है, इल्म भी दिया है। जिस्मानी ताकत के माना कंट्रोल करना है जाहिरी कुव्वतों पर, वो भी चाहिए। कम से कम यही हो जाता कि तमाम आलम इस्लाम मुत्तहिद होकर या किसी फलस्तीन की फलस्तीनी या मिस्री या किसी इराकी या पाकिस्तानी आलिम के लिए यह तय कर लेता कि हम अब इसकी बात मानेंगे, अब इसको खलीफतुल मुस्लिमीन बनाएंगे, अब इसको अमीरुल मोमिनीन बनाएंगे।
मगर अजीब बात यह है कि यूनिवर्सिटी के दर्स में एक किताब है और वहां सिर्फ ख्वाब पे गुफ्तगू है, सिर्फ ड्रीम्स हैं, सिर्फ ख्यालात हैं, वहां इतलाक नहीं है, अप्लीकेशन नहीं है। नस्ब करना लाजिम है, इमाम की जरूरत है, इमाम के खवास ये है, इमाम के सिफात ये है, सारी बातें कह दी, खुद इमाम गायब, खुद इमाम का पता नहीं है। तो अब आपने ये अंदाजा लगाया, अब इस पर फिर आप गौर करें, जबकि ये मसला छिड़ गया है, अगर हो सके तो जल्दी किसी का ऐलान कर दिया जाए। ये बात ऐसी नहीं है, वक्त की जरूरत है, वक्त की जरूरत है कि मिल्लत मुत्तहिद हो जाए। इकबाल कहते हैं तुम्ही दानी के मिल्लत बे इमाम, तुझको मालूम है कि मिल्लत बे इमाम है। और इकबाल जानते हैं कि पेश नमाज को भी किसी मस्जिद के इमाम कहते हैं, मगर इकबाल ने वजाहत कर दी, कौम क्या चीज है, कौमों की इमामत क्या है, इसको क्या समझेंगे बेचारे दो रकअत के इमाम। तो दो रकअत के इमाम कौम की इमामत को समझ नहीं सकते। जब कौम की इमामत का मसला दरपेश है और हम उसको इस्लाम का सियासी मसला बतला रहे हैं, तो यकीनन अब किसी को या तो खुद आगे बढ़ जाना चाहिए या किसी को बनाना चाहिए। कितना अहम मसला है वक्त का कि आप एक मसले को तो पेश कर रहे हैं, इतलाक नहीं है, अप्लीकेशन नहीं है, अप्लीकेशन नहीं है। नमाज यह है नमाज, रोजा यह है उसकी सूरत, हज यह है उसका तरीका, जकात यह है उसकी तफसील, फकत यही एक मसला रह गया खिलाफत का कि लिखा जाए नजर ना आए, समझाया जाए मगर दिमाग में रहे, आंखों के सामने ना हो। तो ऐसे मौके पर अब भी वक्त है कि मिल्लत के इत्तेहाद का सामान किया जाए, या अपने हुक्मरान के लिए ऐलान कर दिया जाए कि वो खलीफतुल मुस्लिमीन है, या किसी और हुक्मरान के लिए ऐलान कर दिया जाए कि वो खलीफतुल मुस्लिमीन है, ताकि मिल्लत अपने आप को उस जिम्मेदारी से बचाए, उस जिम्मेदारी से बचाए जिसके लिए कल अर्ज कर रहा था कि पैगंबर ने यह नहीं कहा था जो नमाज ना पढ़े और मर जाए जाहिलियत की मौत मरता है, पैगंबर ने यह नहीं कहा था कि जो मर जाए और रोजा न रखे जाहिलियत की मौत मरता है, पैगंबर ने यह कहा था मम्मा तवलम यारिफ इमाम जमाने मौत मीततुल जाहिलिया, जो मर जाए और जमाने के इमाम को न पहचाने वो जाहिलियत की मौत मरता है। तो जमाने के इमाम को किताब में पहचानना है या हुजूर में? मैंने एक मसले को इसलिए पेश किया ताकि ये हकीकत वाजे हो जाए कि कहां तक फिक्र मिल्लत मुस्लिमा को कंफ्यूज करना चाहती है, कहां तक हमारे अफकार हैरान कर रहे हैं, हमको परेशान कर रहे हैं कि तारीफ पे तारीफ हो रही है, मगर जहां तारीफ जाकर इतलाक पा जाए ऐसी कोई फर्द नजर नहीं आती, ऐसी कोई फर्द नजर नहीं आती। एक आलिम का दूसरा आलिम मुखालिफ है, एक फकीह का दूसरा फकीह मुखालिफ है, एक सियासतदान का दूसरा सियासतदान मुखालिफ है, एक तबका दूसरे तबके से इख्तलाफ रखता है, एक जमात दूसरी जमात के सामने सर झुकाने को तैयार नहीं है। हर मुल्क की सियासत अलग है, हर मुसलमान मुल्क अपना एक रास्ता नया रखता है। तो ऐसी सूरत में वो कहां है शख्स
ऐसी सूरत में वो कहाँ है इंसान जो आगे बढ़ के पूरी मिल्लत को मुत्तहिद कर दे। और फिर उसके बाद आप ये कहें कि नस्बे इमाम वाजिब है, वाजिब है, किसी को बनाना चाहिए, किसी को बनाना चाहिए। इतने बरस हो गए, इतनी सदियां हो गई, कारोबार कैसे संभलेंगे, नमाज कैसे दुरुस्त होगी, रोजा कैसे दुरुस्त होगा, हज किस तरह से सही करार पाएगा जबकि कंट्रोलिंग पावर नहीं है, जबकि वाजह करने वाली अथॉरिटी नहीं है जो एक एक मसले को साफ करे। बहर सूरत यह मिल्लत का मसला है, मिल्लत को इस पर गौर करना चाहिए कि हम किस वक्त और किन हालात में मुत्तहिद हो सकते हैं। हमारा मौकफ वाजह है, हमारा मौकफ इस मसले में वाजह है जो खुद आपके लिए महल एतराज है कि भाई ये सारी बातें जब आप करते हैं तो फिर गुफ्तगू ये भी होती है कि वो हैं कि जिनके होने से दुनिया का निजाम कायम है, जिनका वजूद बाइसे सिबात एक आलम है, होना लाजिम है, नजर आना लाजिम नहीं। चूंकि मसला मेरा फिलहाल ये नहीं है, शायद कभी किसी मौके पर गुफ्तगू का मौका मिले, मगर आज मैं इस मकाम पर गुफ्तगू को खत्म करना चाहता हूं कि लाजिम है वो वली असर जो हमारी रहबरी करे तौहीद में। तौहीद के मसले को आज हम खत्म करते हैं, कल रिसालत की गुफ्तगू होगी ताकि ये बतलाया जाए कि दुनिया ने रिसालत को किस तरह से पेश किया और हमारे औलिया ने रिसालत की क्या तारीफ की, ताकि वाजे हो जाए कि रसूल का मकसद क्या होता है, रसूल का काम क्या होता है। बड़ी मुसीबत हमारे लिए ये है कि जाते वाजिब की तारीफ करते हुए जब हम अदल को लाजिम नहीं जानते तो रिसालत की तारीफ करते हुए इस्मत को जरूरी नहीं समझते, और जब हम रिसालत में इस्मत को जरूरी नहीं समझते तो उलुल अमर के लिए हम इम्कान खता को लाजिम जानते हैं कि उलुल अमर भी खता कर सकता है। सिलसिला जब बिगड़ता है तो शुरू से बिगड़ता हुआ आता है और आखिर तक बिगड़ता हुआ जाता है। अगर निजाम आलम की बुनियाद अदल है तो वही अदल इस्मत है और उसी इस्मत को आगे बढ़ना है, और जहां जहां वो इस्मत पाई जाएगी वो इस्मत बजाते खुद अपने आप को पहचानवाएगी। किसी को मुंतखब करने की जरूरत नहीं है, किसी को चुनने की जरूरत नहीं है, किसी को बनाने की जरूरत नहीं है। ये वो शर्त है कि जिसकी बिना पर इंसान खुद अपने आप को पहचानवा देता है। यही वो मंजिल है कि जहां हुकूमतें आजिज थी और जान चुकी थी कि साहिबान इस्मत ये हैं, करबला वो आखिरी मंजिल है कि जहां चादर तथहीर का एक सोने वाला, दावत मुबाहला में आने वाला नुमाइंदगी कर रहा था मासूम घराने की, ताकि कम अज कम मुस्लिम उलमा शाम के दरबार में ये जान सके कि जंग किससे हुई। अगर मेरे अल्फाज कहीं जगह पा रहे हैं किसी फिक्र में तो उसके माना ये कोई ढकी छिपी बात नहीं थी। कौन है हुसैन? हुसैन चादर तथहीर में है। आए मुबाहला से मुराद है आए कुर्बा में शामिल है, और फिर रसूल से उनका रब्त जाहिर है, रसूल से उनका रब्त जाहिर है, दुनिया ने देखा। मगर कोशिश ये थी कि कोई रहे कूफा और शाम में ये न पहचाने कि ये घराना कौन है। कोशिश ये नहीं थी कि कोई आलिम ये साबित करे कि हुसैन को आए तथीर से कोई ताल्लुक नहीं। कोशिश ये नहीं थी कि कोई मुस्लिम आलिम यह साबित करे कि हुसैन को आए मुबाहला से कोई ताल्लुक नहीं।
हुकूमत के नशर इशाअत के महकमे की कोशिश ये थी कि कोई पहचाने ही नहीं कि ये कौन सा घराना कैदी है। मैंने एक हकीकत की तरफ इशारा किया है, यानी कोशिश ये की जा रही थी कि ये न पूछो कि ये किसका घराना है, एक बागी घराना है, एक खारिजी घराना है, हाकिम वक्त से बगावत की है बस, और इसके सिवा नहीं। यानी ये साबित करना कि हाँ यही है हुसैन, मगर ये हुसैन को तथहीर से कोई रब नहीं, इस हुसैन को मुबाहिला से कोई ताल्लुक नहीं, इस हुसैन को आए मवद्दत से कोई ताल्लुक नहीं, ये भी उस वक्त यजीद के बस में न था, अगरचे आज है। अगरचे आज है मगर उस वक्त यजीद के अख्तियार में नहीं था, जमाना करीब था। वो सहाबा भी मौजूद थे जिन्होंने हुसैन का बचपन देखा था। शाम के रास्तों में ऐसे सहाबा से मुलाकात हुई है आबिद बीमार की कि जिन्होंने आबिद बीमार से पूछा है तुम हुसैन के बेटे हो। इस मकाम पर आलम इस्लाम की मशहूर किताब तबकात इब्ने साद से एक मुख्तसर सी रिवायत को पढ़ के दुआ करूं। साहिब तबकात इस वाक़े को बयान करते हैं कि जब कूफे से यह काफिला शाम की तरफ चला और शाम जब करीब आया तो तमाशाइयों का हुजूम बहुत बढ़ गया और आबिद बीमार पियादा पा दाखिल हुए हुदूद शाम में। साहब तबकात बयान करते हैं कि वहीं एक मस्जिद थी, मस्जिद में एक कूजा पुश्त बूढ़ा कुरान की तिलावत कर रहा था कि ऐसे में उसके कानों में यह आवाज आई कि हाकिम से बगावत करने वाला कत्ल कर दिया गया, उसके बच्चों को असीर करके लाया जा रहा है। इसने कुरान को बंद करके अपने आप को बाहर पहुंचाया, मस्जिद के बाहर देखा बड़ा हुजूम है और आगे आगे नौके नैजा पे एक सर है जो बहुत मुनव्वर है। इस शख्स ने पूछा सर की तरफ इशारा करके कि ये किसका सर है, जिसके हाथ में वो नैजा था उसने कहा इस बागी का सर है, उस बागी का सर है जिसने खलीफतुल मुस्लिमीन की मुखालिफत की थी। उसने पूछा इसका कोई वारिस भी है, उसने इशारा किया आबिद बीमार की तरफ जो जंजीरों को थामे आहिस्ता आहिस्ता कारवां सालार बने हुए आगे बढ़ रहे थे। वो नजदीक आया आबिद बीमार के और बे अख्तियार उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ख़ज़लकुम, उस खुदा का शुक्र है जिसने तुमको जलील कर दिया। अजीब यास के आलम में आबिद बीमार ने सर को बुलंद किया और कहा ऐ शेख तूने कभी कुरान की तिलावत की है? उसने अर्ज किया मैं अभी कुरान की तिलावत से फारिग होके आ रहा हूं। फरमाया तूने वो आयत पढ़ी قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى؟ कहा? फरमाया तूने वो आयत पढ़ी إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمْ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا؟ कहा? फरमाया तूने वो आयत पढ़ी فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ؟ उसने कहा हाँ। आपने कहा तूने वो आयत पढ़ी फाते जल कुर्बा हक्कहु? कहा हाँ। मगर उसके बाद कहा ये तो बताइए कि इन आयतों से आपका क्या ताल्लुक है? ये आयतें तो आले मोहम्मद के लिए है। आयतों से आपका क्या ताल्लुक है? ये आयतें तो मोहम्मद की औलाद के लिए हैं। एक मर्तबा आबिद बीमार ने आंखों से आंसू बहा के कहा हम ही तो हैं आले मोहम्मद।
साहिब तबकात ने लिखा और उसकी तशरीह साहिब नासिखे ज़ैनबिया ने की और ये कहा कि बेख्तियार उसने कहा क्या ताज्जुब का मकाम है, ये तुम्हारी जबान से ये जुमले निकल रहे हैं, असीरी के आलम में, इस कैद के आलम में भी तुम ये बातें कर रहे हो, तुम कसम तो खाओ, तुम कसम तो खाओ कि तुम आले मोहम्मद हो, बिल्लाही आन तुम हो, कि अल्लाह की कसम तुम आले मोहम्मद हो। आबिद बीमार ने कहा वल्लाही नहनु हूं, अल्लाह की कसम हम आले मोहम्मद, अल्लाह की कसम हम आले मोहम्मद। उसने आगे बढ़ के कहा आपका नाम क्या है, फरमाया अली। का बाप का नाम क्या है, कहा हुसैन। उसने घबरा के कहा कौन, फातिमा का बेटा, हुसैन फातिमा का बेटा, मोहम्मद का नवासा। फरमाया हाँ। अर्ज की फर्जंद रसूल का, जहरा का घर उजड़ गया। बेख्तियार उसने कहा कि अली ये जो नौके नैजा पर सर है ये तुम्हारे बदर गिरामी का सर है, ये हुसैन का सर है। कहा हाँ। और कहा अली ये नाकों पर जो बीबियां सवार रही ये कौन है। कहा कि ये मोहम्मद की नवासियां हैं, ये फातिमा की बेटियां हैं। इतना सुनना था कि दोनों हाथों को जोड़ के उसने कहा कि मौला अब आप मुझ पे रहम कीजिए, मैंने अपनी जिंदगी गुजार दी, आज न मरूंगा कल मरूंगा, मगर अब जिंदा नहीं रहना चाहता हूँ और न मुझ में लड़ने की काबिलियत है। मौला मुझे इजाजत दीजिए कि जब ये कारवान आगे गुजरे तो मैं नाकों के सामने सो जाऊं ताकि नाके रौंदते हुए मुझे हलाक कर डाले, ताकि कयामत के दिन मैं रसूल से ये कहूं कि मैं आपकी नवासियों को सर बरहना न देख सका।